ये है टमाटर का पौधा और आज हम बताने वाले हैं कि टमाटर के पौधे की प्रूनिंग कैसे करते हैं। जो ब्रांच नीचे के पत्तों के बीच से निकलती है उसे सकर ब्रांच कहते हैं। इन ब्रांचों को कट कर देंगे जिससे पौधे की ग्रोथ अच्छी होगी और पौधा फ्लावरिंग और फ्रूटिंग अधिक करेगा और फ्रूट का साइज भी बड़ा होगा।